रूबरू कार्यक्रम में आज हम मौजूद हैं राजधानी के लाजपत भवन में, जहां पर गीत संगीत का कार्यक्रम चल रहा है। बहुत से कलाकार मौजूद हैं, उन्हीं में से एक मशहूर वर्सटाइल सिंगर मुरली नारायण जी। मुरली नारायण जी एक ऐसा नाम है जो किसी परिचय का मोहताज नहीं है। उनकी आवाज़, उनका अंदाज ही उनका परिचय है। मुरली जी, रूबरू कार्यक्रम में आपका स्वागत है। नमस्कार, बहुत अच्छा लगा आपसे मुलाकात हुई। स्वागत है। आप जो इतना अच्छा गाते हैं, जब भी आप गाते हैं लोग मंत्र मुग्ध होकर सुनते हैं। ये सब कला कहाँ सीखी आपने? मैं ये सोचता हूँ कि ये कला कोई सीख नहीं सकता। ये तो ऊपर वाले की देन है। या तो आपके पास है या आपके पास नहीं है। ये कोई सीख के आ नहीं सकता ये चीज़। लेकिन किसी भी कला के लिए ज़्यादातर लोगों को गुरु की ज़रूरत पड़ती है। गुरु तो हमारे किशोर कुमार दा, वही हमारे गुरु है, क्योंकि हम बचपन से रेडियो में ही सुनते थे। उन दिनों में हमारे टाइम में तो टेलीविज़न नहीं हुआ करता था, तो हम लोग रेडियो में ही सुनते थे उन लोगों को। तो बिना का संगीत गीतमाला आता था अमीन सियानी का, वो सुनते थे। आपके अनुरोध सुनते थे, रेडियो सिलोन सुनते थे, तो उनमें यही गाने बजते थे। तो बचपन से हम यही गाने सुन के आए, तो यही हमारे गुरु हैं। सिंगिंग आपका शौक़ है, ये शौक़ कैसे पनपा? ये तो मैं कह नहीं सकता कि ये शौक़ करके मैंने कभी शुरू। मेरी माँ कहती है कि शायद मैं जब 4 या 5 साल का था, तब से मैं जब रेडियो में कुछ गाना बजता था तो मैं उसके साथ कोशिश करता था कि गुनगुनाऊँ। तो ये शायद मैं जैसे आपको कह रहा था, ये ऊपर वाले की देन है। या तो आपके पास है या आपके पास नहीं है। ये कोई सीख नहीं सकता ये चीज़ को। सिंगिंग आपका एक मतलब पैशन है या इसे एज ए कैरियर भी देखते हैं? मैं ये समझता हूँ कि जहाँ तक मुझे याद है, मैं 7 साल से मैं स्टेज पे गा रहा हूँ। लेकिन हमारे पेरेंट्स का बड़ा सिंपल सा रूल था कि पहले पढ़ाई, उसके बाद बाकी सारी चीज़ें। तो मैंने 35 साल मीडिया इंडस्ट्री में, कॉर्पोरेट वर्ल्ड में काम किया। लेकिन हमारे यहाँ स्टेज के जो म्यूज़िक होता था वो चलता रहता था, जब जब हमारे को टाइम मिलता था हम करते थे। लेकिन अब मैं लास्ट 3 साल से फुल टाइम प्रोफेशनल सिंगर हूँ और मैं प्रोफेशनली गाता हूँ। मेरा एक बैनर है M4U रेट्रो म्यूज़िक। आज आप जो शो देख रहे हैं वो M4U रेट्रो म्यूज़िक के बैनर में ही कर रहे हैं। और फेरोक्स जो है हमारे कॉर्पोरेट सपोर्टर हैं इस शो के लिए, जो हमें सपोर्ट कर रहे हैं। तो हम लोग शोज़ करते रहते हैं। अभी हाल ही में मेरे को G20 कॉन्फ्रेंस के लिए इंडोनेशिया से मेरे को बुलावा आया था, तो हम जकार्ता गए, वहाँ पे भी हमने शो किया। तो हम लोग लास्ट 3 साल में रेगुलरली शोज़ कर रहे हैं, हर जगह करते हैं। प्रोफेशनली करता हूँ मैं इस काम को। बहुत खूब, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। थैंक यू वेरी मच। हर एक शो सुपर डुपर हिट हो। कैमरामैन संजीव मेहता के साथ VP शर्मा, INS न्यूज़। थैंक यू वेरी मच। याद मुझे आया है ऐसे दिलबर का नाम, जिसने धोखा देकर नामे इश्क किया वरना। यही है साहिबा कहानी प्यार की। किसी ने जान ली, किसी ने जान दी। एक हसीना थी, एक दीवाना था। क्या उम्र, क्या समा, क्या ज़माना था।
वफा यार ने अपने महबूब से ऐसा धोखा किया, ऐसा धोखा किया, जहर उसको दिया, जहर उसको दिया। मर गया वो जवान, मर गया वो जवान। अब सुनो दास्तां, जंग लेके कहीं दिल वो पहुंचा वही, Thank you so much. It was a wonderful audience. Thank you. And thank you, Chorus.